असल जी वेलकम टू मैंने वीडियो के सब लोग खैर कैरे से होंगे चलो जी आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ लछादार पकौड़े की रेसिपी और ये इतनी आसान तरीके से मैं आप लोगों को बनाना सिखाऊंगी और इतने ये क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं और साथ में बहुत ही कम स्पाइसेस में आपके ये पकौड़े तैयार हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला और आपने कंप्लीट वीडियो एंड तक लाजमी देखनी है और कोई भी स्टेप आपने इंशाल्लाह ताला मिस नहीं करना और सब चलेंसी शुरू करते हैं बसमिल्ला और हमारे लिए सबसे पहले हमने आलू ले लेने हैं जितने भी आपको आलू पकौड़ों के लिए चाहिए वो सारे आलू आप ले लें और इसको छील कर और कटिंग कर लेना है इसी तरीके से जिस तरह मैं आपको कटिंग करने, करने का तरीका बता रही हूँ गोल गोल पहले कटिंग करना है उसके बाद इसको लंबे लंबे की तरह ब्रेक ब्रेक कटिंग कर लेना है इस तरीके से आपने सारी कटिंग अच्छे तरीके से आपने कर लेनी है और उसके बाद आपने आ, जिनसा है इसके अंदर सबस मिर्च डालनी है और वो भी आपने ब्रेड की -ब्रे कटिंग कर लेनी है आप लोगों को ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा डाल दें कम आपको पसंद है तो कम आप एक ही रखें और उसके बाद आपने इसके अंदर ज़ीरा डाल देना है स्पाइसी में सबसे पहले ज़ीरा आएगा उसके बाद कुटी हुई सोखा धनिया और अनारदाना अनारदाना आपकी अपनी मर्जी है डालना चाहें डाल लें ना डालना चाहें तो मत डाल लेकिन इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है उसके बाद आप इसमें नमक डाल दें वन एंड हाफ़ टेबल स्पून आ, मेरे इस आ, जो मैंने आलू लिए थे इस हिसाब से इतना ही जाएगा और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इतना चाहें इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके बाद एक वन टेबल स्पून भरकर मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया था और उसके बाद मैंने इसके अंदर बेसन ऐड कर दिया था और इसको आपने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना और अगर आपके पास धनिया और पुदीना में कोई भी चीज़ है आप बस वो पीस के अंदर ऐड कर सकते हैं तो मेरे पास पुदीना आया था वो मैंने अंडा डाल दिया था लेकिन वो ना मैं मैंने फ्रीज किया हुआ था तो वो मैंने फिर लास्ट पे डाला था ताकि पानी ज़्यादा ना हो तो आपने इसके अंदर पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना आपने इसको पंद्रह बीस मिनट के लिए ना आपने इसके रेस्ट दे देनी दे है और इसका अपना आलुओं का जो पानी है ना वही उसी के साथ ही बेसन के, मिक्स करेंगे हम लोग अच्छे तरीके से तो वही मिक्स हो जाएगा आप लोगों को एक्स्ट्रा पानी डालने की जरूरत नहीं क्योंकि जब आप इस तरीके से ये स्टेप फॉलो करेंगे ना तो आपके पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी बन कर तैयार होंगे इन फ्राई करने के लिए ये पकौड़े रख लेने आप लोग चाहे थे डीप फ्राई भी कर सकते हैं मैं शैलो फ्राई कर लिए थे और आपने इस तरीके से ना ये डाल डालने हैं पकौड़े आपने कई तरीका देखा हो देख लिया हाथ से आप डाले हैं छोटे चोट छोटे से पकौड़े और इस ना आपने डाल लिया आपने बहुत ज़्यादा मोटे मोटे पकड़े ने डाले इस तरह वो अंदर से नरम बनेंगे क्रिस्पी पकौड़े आपके नहीं बनेंगे तो चलिए जी अभी तक जिस चीज़ ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें लाइक कर दें और शेयर कर दें और छोटा सा कमेंट भी लाजमी कीजिएगा तो चलिए जब इसमें लाइव हमारे वहीं हमारे पकौड़े ये देखिए मज़ेदार से क्रिस्पी से तैयार हो गए हैं इसका कलर बहुत ही अच्छा गोल्डन सा आया था आपने गोल्डन से कलर के जब पकड़े हो जाएंगे आपने इसको निकाल लेना आपने बहुत ज़्यादा उसको ब्लैक नहीं करना लेकिन यहाँ पे आपको ब्लैक लग रहे होंगे लेकिन ये वीडियो में लग रहे हैं लेकिन रियलिटी में ये ऐसे नहीं थे बहुत ही प्यारा से इसका कलर आया था आपको मैं दूसरे क्लोजअप में दिखाती हूँ इन शि आपको पता चलेगा कि इसका कलर कैसा है मैं एक पकौड़ा आपके ना कैमरे के बिल्कुल करीब किया था तो वो आप देख सकते हैं कि कितना इसका गोल्डन सा कलर आया है इस तरीके के आपने गोल्डन से कलर के पकौड़े रखने हैं आपने बहुत ज़्यादा इसको ब्लैक नहीं करना पकौड़ों को ठीक है ये देखें इस यहाँ पे इस टाइप पे देखें कलर कितना खूबसूरत सा लग रहा है और जहाँ जहाँ अंधेरा आता जाता है ना तो उधर आपकी जो उनसे है ये पकोड़े ज़्यादा ब्लैक लगते हैं लेकिन एक्चुअल में इसका कलर बहुत ही गोल्डन सा और प्यारा सा आया था ठीक है आपने इस तरीके के गोल्डन से पकौड़े रखें और आप मेहमानों के आगे साफ़ करें और इसी तो के साथ वीडियो यहीं पर एंड करते हैं और इंशाल्लाह ताला मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट वीडियो भी इन शाला मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा डेजर्ट आपके लिए लेकर आऊँगी और वो डेजर्ट बहुत ही मज़े का बनकर तैयार होता है इंशाल्लाह ताला आपने ज़रूर वो वीडियो भी देखनी है और आपने ज़रूर ट्राई करना और ये भी रेसिपी आप जरूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा बाय बाय टेक केयर अल्लाह हाफिज़